क्या बात है। क्या बात है भाई, क्या बात है। हाँ अभी आ रही तुम्हारी मम्मी, आ रही है अभी, आ रही है अम्मा, आ रही हैं। बस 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 अभी आ रही हैं। हाँ आ रही है अभी। ये तुम्हारी मम्मी है, समझ गए, और वो है मेरी मम्मी। ठीक है।